एक घने जंगल में एक चंचल बंदर और एक भोला भालू रहते थे। दोनों की आपस में खूब जमती थी। बंदर दिन भर उछल कूद करता रहता और भालू मीठे मीठे फल ढूंढ कर लाता। एक दिन की बात है, गर्मियों का मौसम था। जंगल में पानी कम था। भालू बहुत प्यासा था। उसके गले में सूखापन और आंखों में थकान साफ दिख रही थी। बंदर ने देखा तो बोला, अरे भालू भाई, तुम इतने परेशान क्यों हो? भालू ने धीमी आवाज में कहा, दोस्त, बहुत प्यास लगी है, पर